आदाब, सत श्री अकाल, नमस्ते। घर की सीरीज़ में आपका स्वागत है। कुतुत ने भी बड़ी सुंदर सुंदर सब्जियों से नवाजा और उनमें से एक छोलिया भी है। तो देखते मैं कैसे बनाती हूँ। ये सारा सामान मैंने आपको दिखाया है। इसको एक ही बार में मिक्सी में डाल के पीस लिया और कढ़ाई ली है। उसमें कोई तेल नहीं डाला, पहले सारा मसाला एक ही बार में डाल दिया और उसको अच्छे से भूना है। जो डाइट करते हैं उनके लिए बहुत मस्त है। मत डालिए इसमें घी, ऐसे ही भून लीजिए। बट मैंने 2 चम्मच घी डाला, उसमें ज़ीरा और हल्दी डाल के फिर सारा मसाला मैंने कुकर में ट्रांसफ़र कर लिया था। आप चाहें तो एक ही बार कुकर में बना सकते हैं। मेरा कुकर पहले फ्री नहीं था। मैंने नमक डाला, देन विसल्स दिलाई और छोलिया बन के रेडी हो गया। इसमें आलू भी डालें, आप चाहे पनीर भी डाल सकते हैं। मैंने थोड़ा सा सूखा छोलिया भी बनाया, बहुत क्रंची और अच्छा बनता है। ये हमारे घर में हमेशा बनता है और मज़े लगते हैं बहुत ज़्यादा। बताइएगा कैसे बना।